हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। मेरा नाम डॉक्टर वीर। मैं आपको घरेलू उपचार के बारे में बताऊंगा, नए नए हेल्थ टिप्स के बारे में बताऊंगा। आज हम बताएंगे सर्दी एवं खांसी के बारे में। सर्दी और खांसी हो जाती है, उसके लिए क्या उपचार करेंगे। जैसे कि काली मिर्च ले लेंगे, पीपल एवं सौंठ की बराबर मात्रा ले लेंगे, इनका चूर्ण बना लेंगे। और वो चूर्ण 1 या 2 ग्राम चूर्ण मधु शहद के साथ दिन में 2 या 3 बार चटाएंगे, जिससे हमारी खांसी में काफ़ी फर्क पड़ेगा। अब मैं बताऊंगा दूसरा उपाय। दूसरे उपाय में लहसुन की एक कली को जल में उबाल कर उसे लुगदी बनाना है, और उस लुगदी को 5 या 10 ग्राम चीनी के साथ दिन में 2 बार लेना है। या उन्हीं हुई गोली का 1 या 2 ग्राम चूड़ा सब उन्हीं के साथ में 3 बार। आज के लिए इतना ही। सब्सक्राइब मेरे चैनल, प्लीज सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, शेयर कर दो, और अच्छी अच्छी जानकारी प्राप्त करने के लिए मेरे चैनल पर बने रहें। थैंक यू।